ये लीजिए, पानी पी लीजिए। मैंने पिछले जन्म में जरूर कोई बहुत अच्छे काम किए होंगे जो मुझे तुम्हारी जैसी बीवी मिली। अजी ये तो मेरा फर्ज है। सच में। अच्छा तुम ये बताओ, तुम्हें मेरी कौन सी चीज सबसे ज्यादा अच्छी लगती है? अजी आपकी खांसी। खांसी? जी, जब आप घपा-घप करते समय अपना औजार डाल के बिना रुके खांसते हैं, ये चीज आपकी मुझे बहुत अच्छी लगती है। खांसी ज्यादा आ रही है, आ जाओ फिर। कर लेते हैं।